खांसी एक प्रकार का बहुत खतरनाक बीमारी है जिससे दूध उत्पादन भी कमी होती है। ये लगभग में सभी जानवरों में होती है। इसका कारण नज़ला, इन्फ्लुएंजा, सर्दी एवं कुछ कीटाणु रोग से होता है। पशु खांसता है और अन्य लक्षण की दृष्टि से भी पाए जाते हैं। खांसी होना एक लक्षण मात्र नहीं है, एक नज़ला, इन्फ्लुएंजा, फ्लोरेंसी, न्यूमोनिया, सर्दी आदि से होता है। खांसी जो है कुछ देसी चिकित्सा है, जैसे बांस के हरे पत्ते 60 ग्राम, सांभर नमक 24 ग्राम पीसकर जौ की आटे में मिलाकर खिलाएं। कैफलाइन पाउडर भी दे सकते हैं। छोटी कटाई कटेली आग में जलाकर राख बनाएं। यह राख 12 ग्राम काली मिर्च चूर्ण 150 ग्राम गुड़ में मिलाकर खिलाएं। पशुओं की खांसी के लिए बहुत लाभप्रद है। पशुओं को बांस की पत्ती और 120 मिली खारी नमक 12 ग्राम मिलाकर खिलाएं।